नमस्कार दोस्तों, मैं गिरीश नागर, श्री बालाजी मोटर्स कार मैकेनिक। दोस्तों आज ये हमारे पास गाड़ी आई है वैगनार। इसमें क्या प्रॉब्लम क्या आ रही है कि जैसे गाड़ी हमारी 40-50 के स्पीड के बाद गाड़ी चलते हुए 40-50 की जैसे स्पीड चलती है तो उसके बाद घूं घूं करके आवाज़ आती है बहुत ज़ोर से, मतलब हमिंग नॉइज़ आती है। तो कस्टमर कहते हैं कि ऐसा लगता है जैसे हेलीकॉप्टर वगैरह चल रहा हो, ऐसी आवाज़ आती है नीचे की तरफ से गाड़ी में। तो दोस्तों इसमें अब हम चेक करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। तो दोस्तों ये हमने जैक पे लगा के गाड़ी का व्हील बेरिंग हमने चेक कराई है। ऐसे ये टायर को हमने घुमाया है और शॉकर की हमने ये स्प्रिंग पकड़ी है, तो इसमें ये हमिंग नॉइज़ आ रही है स्प्रिंग में। तो दोस्तों इसका हम ये व्हील बेरिंग खोलते हैं फ्रंट लेफ्ट हैंड साइड के टायर का। तो दोस्तों हम ये इसका व्हील बेरिंग खोल रहे हैं। इसके लिए हमें इसका नक्कल वगैरह खोलना पड़ रहा है। दोस्तों होता क्या है कि ये हमारा व्हील बेरिंग जब ख़राब होता है जब हमारे गाड़ी के टायर वीक होते हैं, मतलब टायरों में जो है गड्ढे पड़ जाते हैं, या हमारी गाड़ी के जो शॉकर होते हैं वो वीक होते हैं, लीक होते हैं, या हमारे सस्पेंसन में प्रॉब्लम आती है, आवाज़ वगैरह, मतलब उसके सस्पेंसन जो है बिल्कुल ख़राब हो जाते हैं। तो हमारे ये देखिए शॉकर जो है इसका ये वीक हो चुका है। लीक तो नहीं है लेकिन वीक है ये। तो सस्पेंसन में नॉइज़ वगैरह आती है, तो उसकी वजह से भी हमारा व्हील बेरिंग ख़राब हो जाता है। व्हील बेरिंग क्या होता है कि जो हमारा एक्सल व्हील बेरिंग के अंदर हमारा फिट होता है, ये जो हमारा ड्राइव देता है हमारे टायरों को। तो जब हमारी गाड़ी स्पीड में चलती है तो वो उसका जो बेरिंग है उसके अंदर जो हमारा ग्रीस होती है वो ख़त्म हो जाती है, या उसके अंदर पानी वगैरह चला जाता है, या फिर उसमें बेरिंग ख़राब हो जाते हैं जब ये दिक्कत आती है। तो दोस्तों इसका हमने ये नक्कल निकाल लिया है इसका, ये क्योंकि इसको हम नक्कल बोलते हैं। तो ये इसके अंदर हमारा फिट होता है, ये हब होता है नक्कल के अंदर। ये यहाँ पर हमारा व्हील बेरिंग है, ये इसको हम ये जो है ये व्हील बेरिंग होता है, और इसको हम चेक कर रहे हैं। हमने गाड़ी पे लगे हुए भी चेक करा और बाहर निकाल के भी चेक कर रहे हैं। तो इसमें ये काफ़ी ज़्यादा प्ले आ रखी है, जिसकी वजह से ये गाड़ी में हमिंग नॉइज़ आ रही है बहुत ज़्यादा। जब गाड़ी हमारी 60-70 के स्पीड पे पहुंच जाती है या फिर ऊपर चलती है 100-120 के करीब, तो हमिंग नॉइज़ होती है। तो वो व्हील बेरिंग की वजह से प्रॉब्लम आती है। तो आइए इसका हम व्हील बेरिंग अब चेंज करते हैं। ये इसका हमने हब निकाल दिया है। ये इसका यहाँ पर ये हमारा नक्कल में व्हील बेरिंग जो है, इसको हम प्रेस मशीन से निकालते हैं व्हील बेरिंग को। तो दोस्तों ये जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं इनको हम सीरियस नहीं लेते हैं। जैसे हमारा शॉकर हो गया, सस्पेंशन हो गया, जिनकी वजह से ये हमारे व्हील बेरिंग ख़राब हो जाता है, सस्पेंसन ख़त्म हो जाता है। क्योंकि हर चीज़ जो होती है, हमारा सस्पेंसन टायर से जुड़ा होता है और टायर हमारे सस्पेंसन से जुड़े होते हैं। अगर हमारे गाड़ी का टायर ख़राब है तो सस्पेंसन को ख़राब कर देंगे, और अगर हमारी गाड़ी का सस्पेंसन ख़राब है तो वो हमारा टायर को ख़राब कर देंगे। तो ये है कि गाड़ी का हमेशा सस्पेंसन भी और टायर भी ओके होने चाहिए, जब भी हमारी गाड़ी ओके चलती है। तो ये हमने इसका ये निकाल दिया है व्हील बेरिंग। ये व्हील बेरिंग है ये हमारा इसका आप देखेंगे ये व्हील बेरिंग जो निकला है इसका काफ़ी मशक्क़त के बाद निकला है ये, और ये नया व्हील बेरिंग है। तो इसको हम अब इसमें प्रेस करके अंदर फिट कर रहे हैं। तो दोस्तों कई बार हमें पता नहीं चल पाता कि ये हमिंग नॉइज़ हमारी कहाँ से आ रही है। तो हमिंग नॉइज़ ज़्यादातर हमारा टायर अगर कमज़ोर होंगे जब भी आती है, और अगर व्हील बेरिंग ख़राब है जब भी आती है। तो टायरों में से ये टायरों की वजह से भी हो जाती है, ऊंचे नीचे टायर हो जाते हैं, टायरों में गड्ढे पड़ने लग जाते हैं, उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों हमारी ये वीडियो को आप पूरा देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिए। पूरे देखने से ये कि थोड़ा सा हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है। ये इसका नक्कल में हमने फिट करा दिया, ये हमारा पुराना बेरिंग है। और ये आप देखेंगे ये इसमें अब हम प्ले चेक करेंगे। इसको साइड में से पकड़ के हम इसकी प्ले चेक करते हैं।
और घुमा के भी चेक करते हैं तो इसके बिल्कुल ओके है ये। टायरों में बीच में अगर गड्ढे पड़ते हैं तो हमारे शॉकर की वजह से ख़राब होते हैं, और अगर हमारे गाड़ी के जो टायर एक तरफ से घिसते हैं तो अलाइनमेंट की प्रॉब्लम भी होती है और सस्पेंशन की भी प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों हमेशा गाड़ी का अलाइनमेंट, व्हील अलाइनमेंट और बैलेंसिंग प्रॉपर करा के रखना चाहिए, जिससे हमारी गाड़ी के सस्पेंशन भी ओके रहता है और टायर भी ओके रहते हैं। और अगर टायर और सस्पेंशन ओके तो हमारे ये व्हील बेरिंग वगैरह भी कम ख़राब होते हैं। तो दोस्तों अब हमने गाड़ी ये चला के देखी है तो गाड़ी बिल्कुल ओके है। धन्यवाद।